हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो होगी, एक काढ़ा तैयार करेंगे जो हमारे गले की खराश और खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। अगर वो बलगम वाली खांसी भी हो उसके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। आज आपके साथ शेयर करेंगे हम काढ़ा किस किस चीज़ का बनाएंगे और इसका क्या फ़ायदा है। तो दोस्तों, जो ये मैं काढ़ा तैयार करूँगा, इससे खांसी, गले में खराश, गले में दर्द हो, बलगम हो, वो सभी के लिए ये काढ़ा सबसे अच्छा होगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ मैं इस काढ़े में क्या क्या इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो दोस्तों, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए तो देखते हैं काढ़े में हम क्या क्या डालते हैं। तो दोस्तों, काढ़े के लिए मैंने सामग्री इकट्ठा कर ली है। इसमें छुहारे, मुनक्का, इलायची, दालचीनी, काली मिर्च के दाने, लौंग, अदरक, ये सभी मैं थोड़ा थोड़ा कूटकर इसे अच्छी तरह से पानी में उबालूंगा। फ्रेंड्स, जो इसका काढ़ा होगा ये हमारे गले में दर्द हो, गले में खराश हो, बलगम वाली खांसी हो, इन सभी से हमें राहत मिलेगी। तो आइए दोस्तों, हम इसे ब्रेक करते हैं और फिर इसे पानी में उबालते हैं।